तार पर बैठी किसी चिड़िया को आखिर करंट क्यों नहीं लगता। आज हम इसी के बारे में पूरा डिटेल में समझेंगे। जब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, फटाफट से सब्सक्राइब करो। चलिए, जब कोई चिड़िया तार पर बैठी होती है और उसका पार्ट किसी दूसरे तार से अटैच होता है तो उसका राम नाम सुहागा होना बिल्कुल सत्य है। लेकिन अगर चिड़िया दोनों ही एक तार पर बैठी है तो हमेशा जो करंट होता है वो सीधा रास्ता फ्लो करता है, यानी कि छोटा वाला रास्ता। अगर चिड़िया के अंदर से होकर जाता है तो उसे बड़ा रास्ता फॉलो करना पड़ेगा, जो कि करंट चाहता नहीं है बिल्कुल भी। तो इसी कारण जो करंट होता है वो सीधा निकल जाता है। लेकिन अगर चिड़िया का कोई दूसरा पार्ट किसी दूसरे तार से अटैच हो जाता है तो करंट फिर उसमें होकर फ्लो करना स्टार्ट हो जाता है, और इसकी वजह से चिड़िया का राम नाम सुहागा होना बिल्कुल सत्य है।